वो पहला मददगार पहला सहाबी नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी। वो पहला मददगार पहला सहाबी नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी। वो अफजल बशर बाद अज अंबिया है वो जाने सदाकत वो जाने वफा है। फरिश्ते उसी की अदाओं पे आशिक उसी की नमाजों दुआओं पे आशिक। नबियों से कम कर इमामों से आला मुहम्मद से हरदम वफा करने वाला। वो सिद्दीक अकबर है जिसका लकब है वो पहला खलीफा वो पहला अरब है। बशर की सदाकत का मेयार ठहरा सदाकत का ऊंचा वो मीनार ठहरा। चट्टानों से मजबूत उसका कदम था वो चलता हुआ एक बाबे हरम था। वो सारे का सारा था कुरान जैसा खुदा के था एक एक फरमान जैसा। खुदा उससे राजी हुआ वो खुदा पर कहा खुद से आमीन उसकी दुआ पर। जमीन पर वो अरशे बरी देखता है वो सबसे निराला वो सबसे जुदा है। दुआ के लिए वो अगर लब हिला दे खुदा उस पे अपने खजाने लुटा दे। वही सानियस लेन का है मुखातिब उसी के लिए है बड़े सब मरातिब। वो सिद्दीक अकबर है जिसका लकब है वो पहला खलीफा वो पहला अरब है। वो कितना बड़ा है खुदा जानता है वो कैसे बना है खुदा जानता है। रिसालत के कदमों में रख दे वो लाकर चले घर का घर अपने सर पर उठाकर। तो जुज अंबिया सबसे बेहतर वही है वही सिर्फ सिद्दीक अकबर वही है। कोई उम्मती उससे बेहतर नहीं है कोई उम्मती उसका हमसर नहीं है। कोई उसको सिद्दीक माने न माने दिए हैं मगर उसको रुतबे खुदा ने। वो सिद्दीक अकबर है जिसका लकब है वो पहला खलीफा वो पहला अरब है। वो जब भी खुदा से दुआ मांगता है वो अपने लिए मुस्तफा मांगता है। जहाँ पर भी इसमें रसूले खुदा है वही उसका इसमें ग्रामी लिखा है। खलीफा है पर जेब खाली है उसकी मगर सारी उम्मत सवारी है उसकी। वो सिद्दीक अकबर है जिसका लकब है वो पहला खलीफा वो पहला अरब है। वो पहला मददगार पहला सहाबी नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी। वो पहला मददगार पहला सहाबी नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी। بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا وعد الله الحسنى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند وفاته اللهم بالرفيق الأعلى صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمام ساتھی ایک مرتبہ محبت و عقیدت سے درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی قابل قدر دوستو بھائیو اور بزرگو الحمدللہ آج اس مبارک سلسلے کی تاریخ اسلام کی مجلس نمبر 16 میں ہم سب یہاں پہ شریک ہیں. اللہ پاک آپ سب کے اس آنے کو اس بیٹھنے کو سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب حاضرین و حاضرات سامعین و سامعات کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. بات چل رہی ہے اس مبارک دین دین اسلام کی تاریخ کی اور تاریخ کا ایک اہم ترین حصہ اس امت کے لیے وہ ہے جو کہ کہلاتا ہے دور خلافت راشدہ. ہر مسلمان یہ بات جانتا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلہ نبوت کی تکمیل ہو گئی. تکمیل کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اب قیامت تک اس کائنات میں کوئی نیا نبی بن کر نہیں آ سکتا. یہ ہمارا اجماعی عقیدہ ہے پوری امت مسلمہ کا, کوئی نیا نبی بن کر نہیں آ سکتا ہے. جب سلسلہ نبوت اپنی تکمیل کو پہنچا تو امت نے تو قیامت تک چلنا ہے, تو اللہ پاک نے اس امت پر یہ احسان فرمایا کہ سلسلہ نبوت کی تکمیل ہو گئی اور سلسلہ خلافت کا آغاز ہو گیا. اور یہ خلافت خلافت راشدہ کہلاتی ہے اور اس خلافت راشدہ کی کل مدت آپ سے عرض کیا تھا کتنے سال تھی؟ 30 سال. 30 سال کا مطلب یہ ہے کہ خلافت اس ترتیب اور اس منہج پر جو 100% جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقے کے مطابق تھی, علی منہاج النبوت تھی. تو تاریخ کا ایک اہم ترین حصہ اس امت کے لیے وہ ہے جو کہ خلافت راشدہ کا ہے. اور اس سلسلے کا آغاز جس صحابی سے ہوتا ہے, جس باکمال شخصیت سے ہوتا ہے, ان کا نام نامی کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. آپ نے ابھی جیسے ہمارے یہ ساتھی نعت پڑھ رہے تھے تو کتنے خوبصورت انداز میں انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر خیر فرمایا. ایک مسلمان جتنا ان ہستیوں کا تذکرہ کرے گا اتنا اس کے لیے باعث خیر و برکت ہے, اس لیے کہ اللہ کے مقبول اور اللہ کے محبوب بندوں کا جو تذکرہ ہوتا ہے اس سے بھی ان کی محبت اور عظمت دلوں کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمانوں کے خلیفہ اول بنے بالاتفاق. خلافت ملنے کے بعد وفات تک آپ کو کتنی عمر ملی؟ آپ نے یہ بار بار سنا کہ کل مدت خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کتنی ہے؟ 2 سال 3 مہینے اور 10 دن.
दो साल तीन महीने दस दिन, ये कुल आपकी क्या है, मुद्दत खिलाफत है। एक थोड़ा सा अरसा मिला है, ज्यादा नहीं, लेकिन इस छोटे से अरसे में रहती दुनिया तक एक ऐसा सबक छोड़ के गए कि जहां मुरब्बी अच्छा मिल जाए, तरबियत करने वाला अच्छा मिल जाए, तो कम वक्त में इंसान बड़े बड़े काम कर सकता है। चूंकि इन हजरात को जो मुरब्बी मिले वो कायनात के सबसे बड़े मुरब्बी हैं, इनको जो मुरब्बी मिले वो इस कायनात के सबसे अफजल मुरब्बी है, जिनके मुकाबले का कोई नहीं आ सकता। और वो कौन है? जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए थोड़े वक्त में बहुत सारा काम करके गए। तो आपकी जिंदगी के दो हिस्से हैं, एक विलादत ता खिलाफत है, पीछे करें, एक हिस्सा वो है जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु की विलादत से लेकर खिलाफत मिलने तक का है, इस पे बात हो चुकी है। जिंदगी का दूसरा हिस्सा वो है कि खिलाफत ता वफात, जिस दिन आपको मुसलमानों का खलीफा बनाया गया उस वक्त से लेकर दुनिया से तशरीफ ले जाने तक, यह है आपकी जिंदगी का दूसरा हिस्सा। और जिस पे हम बात काफी मजलिसों से, तकरीबन कई मजलिसों से कर रहे हैं, 9 या 10 मजलिसें इस बारे में हो चुकी हैं, और आज की जो मजलिस होगी इसमें कायनात की इस अजीम शख्सियत के दुनिया से रुखसत होने का तस्किरा भी आपके सामने आ जाए। आपका जो दौरे खिलाफत है उसमें बुनियादी तौर पर जो असल बात है कि निजाम खिलाफत, एक मुसलमान खलीफा या मुसलमान हुक्मरान वो निजाम को कैसे चलाता है, एक है दुनिया का निजाम और एक है इस्लामी दुनिया का निजाम, दोनों में जमीन आसमान का फर्क होता है। निजाम खिलाफत क्या था, हमारे सामने इसकी तफसील आ गई। दूसरी बात यह कि अपने इस मुख्तसर दौर खिलाफत में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने बड़े अजीम और अजीब व गरीब कारनामे सर अंजाम दिए, उसकी बात चल रही है। क्या कारनामे अंजाम दिए, आपके सामने चार बातें तरतीब से आई। पहली बात यह कि पहला सबसे बड़ा कारनामा यह था कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम दुनिया से तशरीफ ले गए तो उस वक्त एक लश्कर हजरत उसामा रजी अल्लाह अन्हु की क़ियादत में रवाना हुआ था जिहाद के लिए, और अभी मदीना के बाहर पहुंचा था कि हुजूर की वफात की खबर आ गई। यह लश्कर वापस आ गया, आप अलैहिस्सलाम के जनाजे में शरीक हुआ, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने खलीफा मुस्लिमीन बनने के फौरन बाद सबसे पहला काम यह किया कि इस लश्कर उसामा को रवाना कर दिया। कमजोरी नहीं दिखाई, जो दीन का काम है वो हालात की वजह से, सदमे की वजह से, गम की वजह से, तकलीफ की वजह से रोका नहीं जा सकता दोस्तों। ये तो दुनिया रुक जाती है ना, लेकिन दीन का काम कभी नहीं रोक सकता, चाहे जैसे भी हालात हो। दूसरा बड़ा कारनामा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का यह था कि फितने इर्तिदाद की सरकूबी फरमाई, इसलिए कि हुजूर अलैहिस्सलाम दुनिया से पर्दा फरमा गए, जगह जगह लोगों ने इर्तिदाद शुरू किया, कोई नबूवत का दावा कर रहा है, कोई जकात देने से इनकार कर रहा है, कोई नमाज की फर्जियत से इनकार कर रहा है, किसी ने कहा कि नबूवत तकसीम कर दी जाएगी। लेकिन इतने अजीम फितने को बड़ी हिकमत के साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने कुचल दिया, खत्म कर दिया, इसमें कोई कमजोरी नहीं दिखाई। तीसरा बड़ा कारनामा यह किया हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने कि कुरान करीम जो अब तक मुंतशिर मुख्तलिफ चीजों पर था, कागज के टुकड़ों पर, पत्तों पर, कपड़े पर, लकड़ी पर, पत्थर पे, उसको यकजा करके एक जगह कर दिया ताकि कुरान महफूज हो जाए। कल कोई ये ना कह सके कि भाई हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने में तो एक साथ किया नहीं गया, लिहाजा अब पता नहीं कितनी आयतें गायब हो गई, या पता नहीं कितनी सूरतें गायब हो गई,
या पता नहीं कितने पारे कम कर दिए गए, उस कुरान को एक महफूज शक्ल दे दी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु। इस पे भी बात हो गई। चौथा इनका अजीम शान कारनामा यह था कि इस्लामी रियासत की तौसीर, जो दीन आप अलैहिस्सलाम लेकर आए उसको रोका नहीं, उसको आगे फैलाना शुरू किया, उसको लेकर पूरी दुनिया तक गए और इस्लामी रियासत की तौसीर फरमाई। अब तौसी कहां तक हुई यह हमारी बात चल रही है, आपके सामने आएगा। दो बड़ी रियासतें थी उस जमाने में, एक इराक की और एक शाम की। फुतुहात इराक भी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु के जमाने में हुई और इसकी मुकम्मल तफसील हम गुज़िश्ता दो मजलिसों से पहले पढ़ चुके हैं, इसलिए कि आपको याद होगा कि दरमियान में दो खसूसी मजलिसें हुई ना, एक हजरत उमर रजी अल्लाह अनु की योम शहादत की नस्बत से और दूसरी हजरत हुसैन इब्न अली रजी अल्लाह अनु की शहादत की नस्बत से। तो दो हफ्ते पहले हम फुतुहात इराक तफसील से बयान कर चुके हैं। आज आपके सामने तस्किरा आएगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु ने जब इराक फतह हो गया, ये हिस्सा इस्लामी सल्तनत में आ गया, कलमा पहुंच गया, अब शाम की तरफ मुतवज्जे हुए, अब शाम फतह करना है। अब आपके सामने सूरत हाल आ जाएगी। हमारा तो जहन दुनिया के मौजूदा नक्शे को देखकर बनता है ना, आप अगर देखें तो शाम इतना सा है, इराक इतना सा है, रूम इतना सा है, ये इसलिए कि ये तो बांट दिए गए, लेकिन उस जमाने का जो शाम है वो दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, अभी आप देखेंगे। तो शाम की फुतुहात का इरादा किया और उसके लिए पूरा एक नज़म बनाया कि किस तरह शाम की तरफ जाना है। चार दस्ते मुकर्रर किए, कितने आप इसको छोड़ दें अभी ना, परेशान ना हो, कितने दस्ते मुकर्रर किए? चार दस्ते मुकर्रर किए। ये बाद में हुआ है इसलिए हम इसको अभी शुमार नहीं करेंगे, आप टेंशन ना लें। चार जमातें, चार लश्कर तश्कील दी। पहला जो लश्कर था इसके अमीर थे हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रजी अल्लाह अन्हु, इनकी तश्कील की, इनको भेजा हिम्स। दूसरे हजरत अम्र इब्नुल आस रजी अल्लाह अन्हु, इनको भेजा फिलिस्तीन। तीसरे हजरत यजीद इब्न अबी सुफियान रजी अल्लाह अन्हु, इनको भेजा दमिश्क। चौथे हजरत शुरहबील इब्न हसना, ये शर्जील नहीं है बल्कि क्या है, शुरहबील, ये लफ्ज क्या है दोस्तों, शुरहबील। अपने इस्लामी नामों का तलफ्फुज़ जरूर सीखें वरना गलत नाम लोग रखते हैं। शुरहबील इब्न हसना रजी अल्लाह अनु, ये बड़े मुजाहिद किस्म के सहाबी, इनको भेजा उर्दुन। तो ये कुल कितनी जमातें बन गई, चार, ये चार जमातें बन गई। अच्छा, हर जमात पर मुस्तकिल अमीर है, लेकिन फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने क्या फरमाया, हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रजी अल्लाह अन्हु को इन चारों जमातों का एक उमूमी अमीर बनाया। एक तो अपनी जमात के अमीर थे और इन तीनों जमातों के अपने अपने अमीर है, लेकिन इनको पाबंद किया इन तीनों को कि अगर आप पर कैसे भी मुश्किल हालात आए तो आपने राबता किससे करना है, हजरत अबू उबैदा से। वो उमूमी अमीर बन गए। ये चार जमातें शाम के मुख्तलिफ इलाकों की तरफ जा रही है। ये खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह अन्हु जो है अभी तक ये इराक में मौजूद है, जो पीछे हम फुतुहात इराक पढ़ चुके हैं ना, तो खालिद इब्न वलीद इराक में थे, लिहाजा ये तो इनको वहां बिठाया हुआ है, लेकिन बाद में इनकी जरूरत पड़ी, आगे तफसील आएगी। जरूरत पड़ने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने इनको खत लिखा कि आप जाएं और हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रजी अल्लाह अन्हु के साथ मिल जाएं, आपकी जरूरत वहां पे पड़ गई है। तो ये बाद में गए हैं, बात समझ गए दोस्तों। तो शुरू में हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने कितनी जमातें बनाई थी, चार जमातें बनी, उनके उमूमी अमीर हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह। अब लश्कर को रुख्सत फरमा रहे हैं, चार जमातें जा रही है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने दो नसीहतें फरमाई। सबसे पहली नसीहत यह की कि तुम जा रहे हो बहुत बड़ा काम करने, पैगंबर के लाए हुए कलमे को ले जा रहे हो,
लेकिन देखो तकवा का एहतमाम करना, तकवा एहतियात और परहेजगारी का नाम है दोस्तों। आज हम लोग नमाज के लिए भी आ रहे होते हैं तो बदनजरी कर रहे होते हैं, खैर के काम के लिए जा रहे होते हैं गलत निगाहें डाल रहे होते हैं। अमल में असर क्यों नहीं, हलावत क्यों नहीं, मिठास क्यों नहीं, हिम्मतें क्यों पस्त हो रही है? इसलिए कि तकवा खत्म हो गया, बुनियाद है। फरमाया तकवा का एहतमाम। दूसरी नसीहत की कि पूरी जमात के साथ हुस्ने सुलूक करना, यानी कि तुम अमीर बन गए तो अब उनको दबा रहे हो। अब तो बड़ा बनने का मतलब यह है कि छोटा हाथ जोड़ के आपके सामने खड़ा रहे, सबके साथ हुस्ने सुलूक के साथ चल, ये नसीहतें फरमाई। फिर हजरत अबू उबैदा को उमूमी अमीर बनाया, ठीक है, खत्म। फिर इनके खत लिखने पर हजरत अबू बकर ने हजरत खालिद इब्ने वलीद को इराक से शाम बुलाया। ये बाद का मामला है, आप देखेंगे कि इनकी जरूरत बाद में पड़ी जी। अब ये आप देख सकते हैं, ये है शाम, फुतूहात शाम हो रही है अभी, और ये शाम का एक नक्शा आप हजरात के सामने है। आज के दुनिया के नक्शे में आप देखें तो ये शाम देखें हमें इतना सा नजर आ रहा है ना, इतना सा, लेकिन उस वक्त शाम, मुल्क शाम की सरहदें हुदूद कहां तक है वो देखें। मुल्क शाम की हुदूद देखें दोस्तों, मशरक में इराक तक, मगरब में मिस्र तक, जुनूब में जजीरतुल अरब तक, शुमाल में तुर्की तक, इतना बड़ा मुल्क शाम है। देखें ये शाम है, ये मशरक में इराक तक पहुंचा हुआ है, ये पूरा शाम है, मगरब में ये मिस्र तक आया हुआ है, जुनूब में जजीरतुल अरब तक पहुंचा हुआ है, शुमाल में तुर्की तक पहुंचा हुआ है। देखें दुनिया के इतने बड़े हिस्से को उस वक्त क्या कहते थे, मुल्क शाम कहते थे। एक छोटे से मुल्क के लिए नहीं जा रहे, एक दुनिया के बहुत बड़े रकबे को इस्लाम का मरकज बनाने के लिए जा रहे, जिसकी इतनी बड़ी हुदूद है। और उस वक्त शाम पे हुकूमत किसकी है, रूमी सल्तनत थी बहुत बड़ी। और पीछे सीरत तैयबा में हम शुरू की मजलिसों में पढ़ चुके हैं कि जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे तो आपको याद होगा कि आपने अपनी हयात में मुख्तलिफ बादशाहों को खत लिखे थे, याद है ना दोस्तों, मुख्तलिफ बादशाह। तो एक खत यहां भी भेजा था रूम के बादशाह को, एक कासिद के हाथ, लेकिन उस तक पहुंचने से पहले ही उन्होंने उस कासिद को शहीद कर दिया था, आप अलैहिस्सलाम के कासिद को, और उसी के नतीजे में ग़ज़बे तबूक का मारिका फिर पेश आया था, समझ गए। तो ये एक पस मंजर है मुल्क शाम का। यहां रूम की हुकूमत थी, बहुत बड़ी सल्तनत थी और लाखों की तादाद में फौज है, और सहाबा जो जा रहे, हर अमीर के साथ 2,000, 3,000, 1,500 इतनी जमात गई जी। ये आप देखें, अब जमातों की शाम की तरफ रवानगी है। ये आप देख सकते हैं, ये हजरत यजीद इब्ने अबी सुफियान है, ये भी शाम की तरफ गए, पीछे करें। ये हजरत शुरहबील इब्ने हसना है, ये हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह है, और ये हजरत अम्र इब्ने आस है। ये कितने हजरत हो गए, चार हजरत। चारों का रुख शाम की तरफ है अगर आप देखें, चारों का, लेकिन तरतीब क्या बनाई, इनको पहले भेजा, इनको बाद में, खुद हजरत अबू उबैदा बिल्कुल आखिर में, अम्र इब्ने आस को बिल्कुल साहिली पट्टी पर रखा, इस तरफ से आए आगे। अब देखें आपको और समझ में आएगा, ये मुल्क शाम है, इसकी तरफ सहाबा इकराम जा रहे हैं। हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह गए हिम्स में, आगे करें हिम्स। ये हजरत यजीद इब्ने अबी सुफियान आए दमिश्क में, ये शुरहबील इब्ने हसना है, ये आए बुसरा में, ये अम्र इब्ने आस रजी अल्लाह ताला अन्हु है, और ये आए हैं फिलिस्तीन के अंदर, समझ गए। ये सब शाम के इलाके हैं, और जाहिर सी बात है कि दारुल हुकूमत और कैपिटल तक पहुंचने से पहले रास्ते की रुकावटों को खत्म करना पड़ता है। तो हर एक को एक एक टारगेट हदफ दिया गया कि आप हिम्स को, आप दमिश्क को, आप बुसरा को, आप फिलिस्तीन को आप संभाल लें, ताकि हम आके पूरे मुल्क शाम को कब्जा कर लें।
तो ये कुल कितनी जमातें एक वक्त में जा रही है? चार जमातें। दोस्तों जहन को हाजिर रखें, चार जमातें शाम के मुख्तलिफ इलाकों की तरफ जा रही है। जाहिर सी बात है कि वो लोग कोई बेफिक्रे लोग तो नहीं थे शाम के जो रूमी सल्तनत थी। उनको जैसे ही पता चला कि चार इस्लामी लश्कर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने हमारी तरफ भेज दिए, तो रूमी सल्तनत ने चारों हजरात के मुकाबले में अपने चार लश्कर रवाना किए। लेकिन फर्क यह था कि मैंने आपसे अभी अर्ज किया कि मुसलमानों के लश्कर हजार में और इनके जो लश्कर थे वो लाखों में, कोई एक लाख, कोई डेढ़ लाख, कोई सवा लाख, बड़ी बहुत बड़ी तादाद। अब इतनी बड़ी तादाद मुकाबले के लिए रवाना हो गई, अब जोड़ ही नहीं है ना, बराबरी नहीं है। यह सूरत हाल देखकर जो उमूमी अमीर थे चारों जमातों के, उमूमी अमीर कौन है? हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु। उन्होंने जब देखा कि भाई ये तो अपने आप को मौत के मुंह में डालना है, हिकमत के खिलाफ है, तो उन्होंने फौरन क्या किया, अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को मदद के लिए खत लिखा और उनसे कहा कि अमीरुल मोमिनीन हम अपने अपने मकामात पे आ गए हैं, लेकिन मुकाबले में रूमी सल्तनत ने, शाम वालों ने लाखों का लश्कर भेजा है, हमें अफरादी ताकत चाहिए पीछे से। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु फैसला फरमाएंगे और अब किसको भेजेंगे? हजरत खालिद इब्ने वलीद को जो इराक में बैठे हुए। लेकिन यहां आप देखेंगे आपको अजीब बात समझ में आएगी, नबवी तरबियत के अजीब मनाजिर। हुजूर अलैहिस्सलाम की बनाई हुई, तैयार की हुई जमात की तरबियत आप देखें। अब चार जमातों के उमूमी अमीर हैं हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु, इन्होंने मदद मांगी, उन्होंने हजरत खालिद इब्ने वलीद को इराक से भेजा और हजरत खालिद इब्ने वलीद अपने लश्कर के अमीर हैं। अब देखें, आगे बढ़ने से पहले एक बात थोड़ी सी समझ लें, एक शख्स एक मकाम पे बैठकर हाकिम बनके, अमीर बनके, जिम्मेदार बनके काम कर रहा है, दूसरी जगह पे दूसरा जिम्मेदार अपना काम कर रहा है, उस दूसरे को कहा जाए कि आप पहले वाले के साथ जाके मिल जाए। बात समझ रहे हैं दोस्तों? ये दूसरा जब पहले के पास आएगा तो आप बताएं कि दूसरे वाले की हैसियत क्या होगी? अब वो अपने आप को बड़ा समझे या ये पहला वाला अपने आप को बड़ा समझे? उमूमन क्या होता है, आपने देखा होगा दुनिया में इंसानों की जो लड़ाई है, आपस की जंग, वो इस बुनियाद पर होती है। आपस में लोग क्यों लड़ पड़ते हैं आपने देखा होगा, बाज दफा सगे भाई लड़ पड़ते हैं, अपना खून आपस में लड़ पड़ता है। क्या हुआ? कहते भाई वालिद मुझे बिठा के गए, अब ये आके यहां बैठ रहे हैं। ये हमारी तरबियती कमजोरी है, इसलिए कि हम हुब्बे जाह का शिकार है। हम में से हर एक ये समझता है कि अगर ये कुर्सी मेरे पास नहीं रही तो फिर तो मेरी नाक कट गई, फिर मेरा कौन पूछेगा। लेकिन अब आप देखेंगे कि यहां क्या माजरा हुआ। यह फर्क होता है तरबियत और आदमे तरबियत का। अब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने दो खत लिखे, देखे, एक हजरत खालिद इब्ने वलीद को लिखा, वो कहां पर थे उस वक्त? इराक में। उनको कहा कि तुम इराक से शाम चले जाओ, उन्होंने मदद मांगी है हजरत अबू उबैदा ने, शाम जाओ और अपनी जिम्मेदारी किसी और को दे दो। अब जाहिर सी बात है कि एक आदमी को कहा जाए कि जी आपको जरूरत, आपकी जरूरत पड़ी है, वो कहेगा कि वाह मैं तो कुछ हूं, जब मेरे बगैर नहीं हो सकता तो मैं तो वाकई कुछ हूं, खान हूं। इसलिए जब खत लिखा तो क्या कहा कि जिम्मेदारी किसी को दे दो, लेकिन जाते हुए उजुब और तकब्बुर से बचना। ये दिल में ख्याल मत लाना कि खालिद इब्ने वलीद जाएगा तो फतह होगी, नहीं नहीं, इस कैफियत से अपनी हिफाजत करना। और आगे लिखा, जब शाम जाओ तो तुम अमीर बन जाओगे, किनकी जगह? हजरत अबू उबैदा की जगह। यह खत हजरत खालिद इब्ने वलीद को गया। दूसरा खत लिखा हजरत अबू बकर ने हजरत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह को। अब उनको क्या कहा? मैदान को देखकर फैसला करना पड़ता है, हर आदमी हर मैदान का माहिर नहीं होता। एक आदमी यह कहे कि जी चूंकि मेरी उम्र ज्यादा है,
लिहाजा मुझे इस काम का अमीर मुझे बना दिया जाए, अगरचे मुझे उसकी अलिफ बाबी नहीं आती, तो गलत कह रहा हूं। तो इसलिए उनसे कहा कि आप इमारत छोड़ दें, हजरत खालिद इब्ने वलीद को अमीर बना दिया जाए। यो उधर जब हजरत खालिद इब्ने वलीद को खत पहुंचा और उन्होंने देखा कि भाई मुझे अमीर बनाया गया, तो उन्होंने जाने से पहले हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अनु को खत लिखा, हजरत खालिद इब्ने वलीद ने लिखा और उनसे क्या कहा कि आप अफजल हैं, आप अफजल हैं, मैं आपके साथ मिलकर चलूंगा। ये नहीं कहा कि मैं आकर अमीर बन जाऊंगा और आपको अपनी मातहती में चलाऊंगा, नहीं, आप बड़े हैं, आप अमीर हैं, मैं आऊंगा और आपके साथ मिलकर चलूंगा। इन हजरात की जिंदगियों को देखे मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आपको एक बात समझ आएगी कि कभी भी इनके अंदर हिर से दुनिया नहीं थी, हिर से मनसब नहीं था, इसलिए उरूज मिला। आज मुसीबत यह है कि हम काम बाद में करते हैं, मनसब पहले मांगते हैं। मुझे ओहदा क्या मिलेगा इसमें, मुझे काम क्या मिलेगा, मुझे सैलरी और तनख्वाह क्या मिलेगी इसमें, फैसिलिटीज क्या मिलेगी मुझे इसमें, तो काम तो रह गया पीछे और मनसब और ओहदे और लालच आ गया आगे। लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता उम्मत मुस्लिमा वो मंजरनामे से हटती चली जा रही है, खत्म। इसलिए मेरे अजीजों दोस्तों बुजुर्गों, इस मिजाज को आज इज्तिमाई तौर पे खत्म करने की जरूरत है। आज मुसीबत यह कि अगर मुझे कोई बड़ा बना दे किसी काम का, तो मैं आकर अपने मजमे से कहूंगा कि मुझसे जो पहले थे उनको इसलिए हटाया कि उनमें ये कमजोरी थी, ये कमजोरी थी, नालायक थे, निकम्मे थे, नाहंजार थे, निकट्टू थे, इसलिए तो मैं आया हूं, तो उसकी बुराई करके अपने आप को बड़ा बनाऊंगा। और इन हजरात को देखें, बड़े बने लेकिन दूसरों को बड़ा कहते हुए बने, एक बड़े आप हैं, बड़े आप हैं, मैं आपके साथ मिलकर चलूंगा। ये फर्क होता है मेरे अजीजों दोस्तों बुजुर्गों तरबियत का। जी अब हजरत खालिद इब्ने वलीद आ रहे हैं इराक से, खालिद इब्ने वलीद ने आना है शाम के लिए। लेकिन यहां एक बात समझ लें कि यह है सहराए शाम, यह बीच में पड़ता है और यह आज भी दुनिया का बहुत बड़ा एक सहरा है, खतरनाक तरीन सहरा है। अब हजरत खालिद इब्ने वलीद ने शाम जाने से पहले क्या किया, रास्ते को देखा कि किस रास्ते से जाना चाहिए। तो जो उस वक्त का जो गाइड था, जो रास्तों की महारत रखता था, उसने हजरत खालिद इब्ने वलीद से कहा कि हजरत अगर आप मुख्तसर रास्ता लेना चाहते हैं, जल्दी जाना चाहते हैं, रास्ता तो है लेकिन सब रास्ता सहराई है और सहरा के रास्ते की मुश्किलात का आपको पता है कि यहां अगर पानी खत्म हो गया, प्यास लग गई, तो सिवाय मौत के और कुछ भी नहीं होगा। तो खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह अन्हु अब शाम जा रहे हैं, रास्ते में सहराए शाम है, यह रास्ता मुख्तसर था, इसी को इख्तियार किया। लेकिन हिकमत के तदबीर, साथियों से कहा कि हम जाएंगे तो इसी रास्ते से, सहराए शाम से, लेकिन प्यास का खतरा है, अब पानी के लिए क्या तरतीब करें। अल्लाह पाक ने अपनी मखलूकात के अंदर एक मखलूक बनाई है, जानवर है ऊंट, ऊंट जानते हैं ना दोस्तों, ऊंट में अल्लाह पाक ने एक बड़ी अजीब व गरीब सिफत रखी है, इसको अरबी में सफीनतुल बर कहते हैं, यह खुशकी का जहाज है। जैसे हवाई जहाज होता है, बहरी जहाज होता है, इसको सफीनतुल बर कहते हैं, यह खुशकी का जहाज है। क्यों कहते हैं इसको, इस ऊंट के अंदर अल्लाह पाक ने एक ऐसा सिस्टम और निजाम रखा है कि ये अपने जिस्म के अंदर पानी को स्टोर कर सकता है, महफूज कर सकता है। लिहाजा आपने देखा होगा ऊंट के कोहान होते हैं ऊपर ना, ये आप समझ लें कि इसका स्टोरेज सिस्टम है पूरा। तो उस जमाने में अरब लोग क्या करते थे, जब लंबे सफर पे निकलते थे तो ऊंट को खूब पानी पिलाते थे, पिलाते थे, पिलाते थे, पिलाते, ये पानी जरूरत का पानी पी लिया, बाकी पानी कहां जाता था, वो इसके कोहान में स्टोर हो जाता है दोस्तों।
یہ آج کی میڈیکل اور آج کی ترقی یافتہ دنیا بھی یہ کہہ رہی ہے, اس کی تصدیق کر رہی ہے, تو وہ پانی محفوظ ہو جاتا ہے. تو حضرت خالد ابن ولید نے کہا کہ اپنے اونٹوں کو پہلے خوب پیاسا کرو, پیاس لگا دو, اور پیاس لگانے کے بعد پھر ان کو پانی پلایا خوب. اب پانی ان کے اندر کیا ہو گیا, محفوظ ہو گیا. اب اونٹوں پہ سفر شروع ہوا, راستے میں جہاں ضرورت پڑتی ایک اونٹ ذبح کیا, گوشت پکا کے کھا لیا, باقی جو پانی اس میں سے نکلتا تھا بالکل صاف ستھرا, اس پانی کو پی کر استعمال کرتے تھے. اور یہ لمبا سفر طے کر کے بصرہ پہنچے ہیں حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ. یہ اس زمانے کے دیکھیں ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں جن کو اللہ پاک نے اتنی ذہانت اور فطانت دی. تو خالد ابن ولید چلے یہاں سے, اور ایک لمبا سفر طے کر کے حضرت خالد ابن ولید آ کے بصرہ پہنچ گئے. یہاں پہ بصرہ پہنچ گئے, یہاں آپ کو ایک لفظ نظر آ رہا ہے اجنادین کا. اجنادین نظر آ رہا ہے دوستوں, یہ اجنادین وہ جگہ ہے جہاں پورے رومی لشکر ایک ساتھ جمع ہو گئے اسلام کے مقابلے کے لیے. تو لہذا سب نے طے کیا, جتنی جماعتیں تھیں پہلے چار تھی اب کتنی بن گئی, پانچ بن گئی, حضرت خالد ابن ولید بھی آ گئے. کہا الگ الگ راستوں سے ہو کر سب اجنادین پہنچ جائیں. اب آپ دیکھیں یہ حضرت ابو عبیدہ نکلے, یہ حضرت خالد ابن ولید جا رہے ہیں, یہ حضرت شرحبیل جا رہے ہیں, یہ حضرت یزید ابن ابی سفیان جا رہے ہیں, یہ حضرت عمر ابن عاص جا رہے ہیں, اور سب کا رخ کس کی طرف ہے, اجنادین کی طرف ہے. یہ گرین کلر جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا, گرین کلر یہ مسلمانوں کی پانچ جماعتیں ہیں, اور یہ جو ریڈ کلر ہے یہ رومیوں کا لشکر ہے. اور آ کے سب کہاں پہ جمع ہو گئے, اجنادین کے اندر. کہاں جمع ہو گئے, اجنادین میں. اب اصل معرکہ یہاں ہوگا, مسلمانوں کی پانچوں جماعتیں جب مل گئی تو تب بھی جا کر ان کی تعداد کتنی بنی, 30,000, اور رومی لشکر لاکھوں میں. اور اس اجنادین میں پھر غضب کی لڑائی ہوئی ہے, تاریخ پڑھنے کی ہے یہاں پہ, ابھی تو وقت نہیں ہے, لیکن یہاں زبردست معرکہ ہوا اور پانچوں جماعتوں نے مل کر ان کی وہ پٹائی کی. اور حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ جب آ گئے تو ایک جملہ مشہور ہوتا تھا, یہاں تک کہ روایات میں آتا ہے کہ کافر بھی کہتے تھے جب حضرت خالد ابن ولید آتے, کہتے تھے اللہ کی تلوار آ گئی, اللہ کی تلوار آ گئی. اب اس جملے کا ایک رعب ہوتا تھا, خوف زدہ ہو جاتے. تو چار جماعتیں تھیں اور اتنے میں کسی نے آواز لگائی کہ اللہ کی تلوار سیف اللہ آ گئے, خالد ابن ولید آ گئے. اس نے ان کی کمر توڑ دی, اور ایک بھرپور معرکے کے بعد رومی سلطنت کو یہاں پر اجنادین کے اندر انہوں نے مل کر شکست دے کر پورے ملک شام کو بھی اپنے قبضے اور کنٹرول کے اندر لے لیا ہے. جی یہ آپ دیکھیں, یہ اجنادین, یہ شام کا صدر مقام تھا جہاں پہ آخری معرکہ ہوا, اور یہ مسلمانوں کے قبضے کے اندر آ گیا. جی اس پر قبضہ کرنے کے بعد اب مسلمانوں کا لشکر روانہ ہوا دمشق کی طرف. یہ شام کا علاقہ ہے دمشق, اور پانچوں جماعتیں یہاں سے چل کر آ گئی دمشق میں. لیکن یہاں ایک بڑی عجیب بات ہو گئی, جیسے ہی یہاں پہنچے ہیں دمشق میں, اطلاع آئی کہ امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ انتقال فرما گئے مدینہ منورہ کے. یہ اچانک ایک صدمے اور غم کی بہت بڑی اطلاع تھی کہ بھئی امیر المومنین چلے گئے, جنہوں نے پانچوں جماعتوں کی تشکیل کی تھی, پانچوں جماعتوں کو بھیجا اور عراق شام فتح ہو گئے. اور اس فتح کے بعد اچانک امیر المومنین انتقال کر گئے, ان کی خبر آ گئی, تو ان پر بہت بڑا صدمہ ہوا امیر المومنین کی وفات کا سن کر, کہ اس امت کے پہلے خلیفہ بھی امت کو چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو کے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں آرام فرما ہو گئے. دیکھیں اب بات کریں گے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات پر. وفات سے 15 دن پہلے, ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا, 15 دن پہلے بخار ہو گیا, ہلکا سا بخار آیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو.
یہ بھی اللہ کی عجیب شان ہے دوستو کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بہت بڑی مناسبت اور مطابقت ہے اپنے محبوب اور اللہ کے محبوب اور کائنات کے محبوب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی وفات سے 15 دن پہلے بخار آیا ہے دوستو. کتنے دن پہلے؟ 15 دن. ایک جنازے سے آئے بخار آیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی وفات سے 15 دن پہلے بخار آ گیا. 7 جمادی الاخری سن 13 ہجری بخار آ گیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو, بیمار ہو گئے. اور اس بخار میں کتنے دن گزارے؟ 15 دن گزارے. 22 جمادی الاخری تک بیمار رہے. پیر کا دن, اور جب حضور علیہ السلام بھی دنیا سے تشریف لے گئے تو کون سا دن تھا؟ پیر کا دن تھا. اور جب بالکل انتقال کا وقت آیا تو اپنی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو بلایا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے, اور ان سے پوچھا کہ عائشہ جب حضور دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو کتنے سال کے تھے؟ انہوں نے فرمایا 63 سال کے. فرمایا اللہ کا شکر ہے میں بھی 63 سال کا ہوں. ہر چیز میں مناسبت, مطابقت. علماء نے وہ چیزیں جمع کی ہیں دوستو, اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ پاک کا عجیب نظام چلا ہے. بخار آیا, سر میں ہلکا سا درد ہوا, 15 دن بیمار رہے, 63 سال عمر, داڑھی میں گنتی کے بال سفید تھے, وفات کے وقت پیشانی پر دونوں کو پسینہ آیا, ہلکا سا پسینہ آیا. اور جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دنیا سے جا رہے تو آخری کلمات کیا فرمائے؟ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اے اللہ مجھے حالت ایمان میں موت دیجئے اور مجھے صالحین کے ساتھ میری ملاقات کرا دیجئے, یہ فرمایا. اور اس کے بعد وہ کلمہ ارشاد فرمایا جو وفات سے پہلے اولین اور آخرین کے سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلنے والا آخری کلمہ تھا, اللہم بالرفیق الاعلی, میں رفیق اعلی سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بھی یہی جملہ فرمایا, اللہم بالرفیق الاعلی, اور یہ جملہ فرما کے ان کی روح ان کے جسم سے پرواز کر گئے. تو 22 جمادی الثانیہ جمادی الاخرہ, یہ کن کی وفات کا دن ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات کا دن 22 جمادی الاخرہ پیر کا دن تھا کہ آپ کا انتقال ہو گیا. اور مغرب کی نماز کے بعد اب ان کی تدفین کا عمل ادا کیا گیا. جب ان کی میت رکھی ہوئی تھی صحابہ بڑے صدمے میں تھے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ تشریف لائے, ان کی میت کے قریب آئے, جب دیکھا فرمایا اللہ آپ کو بہترین بدلہ دے, آپ نے اس وقت پیغمبر کا ساتھ دیا جب سب مخالف تھے, اور اس وقت آپ نے مال خرچ کیا جب کوئی خرچ کرنے والا نہیں تھا, تعریف فرمائی. پھر طے ہوا کہ بھئی اب جنازہ کون پڑھائے گا, تو سب نے کہا کہ جو خلیفہ ثانی ہے یعنی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ, چونکہ ان کی خلافت پر اتفاق ہو چکا تھا تو جو خلیفہ وقت ہوتا ہے جنازہ وہ پڑھاتا ہے. تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے پیر اور منگل کی درمیانی شب جو تھی مغرب کے بعد, اس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ ادا فرما دی. جی, تدفین کے لیے جگہ پہلے سے خاص تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قبر مبارک ہے یہ پورا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ ہے دوستو, یہ پورا کمرہ ہے, یہ آپ کا حجرہ ہے. اس میں پہلی قبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بن گئی, دوسری قبر آپ کے پہلو میں آپ کے ساری زندگی کے رفیق جو بالآخر آپ کے رفیق مزار بن گئے قیامت تک. اب کوئی کچھ بھی کہے لیکن اللہ پاک نے آپ کو یہ شان دے دی کہ آپ کے پہلو میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آرام فرما ہو گئے. اور یہ مقام ملا کہ اب امت جب آقائے دو جہاں کے روزہ مبارک پہ سلام کے لیے حاضر ہوتی ہے
तो पहले यहां सलाम पेश करती है, उसके बाद चंद कदम जा करके यहां, इन दोनों को अपने एक एक हाथ से दाएं बाएं पकड़ के फिर मैं बकी वालों के पास जाऊंगा, बकी वालों को अपने साथ ले लूंगा, फिर मैं मुअल्ला आऊंगा, फिर मुअल्ला वालों को जो मक्का मुकर्रमा का कब्रिस्तान है उनको अपने साथ लेकर के फिर हम मैदान महशर की तरफ रवाना हो जाएंगे। अल्लाह पाक हम सबको भी मईयत नसीब फरमाए, हुजूर अलैहि सलाम की रिफाकत भी, शफाअत भी, और आपके साथ जन्नत में अव्वल वहला में अल्लाह हम सबको, पूरी उम्मत को, हमारे वालिदैन को, बड़ों को, सबको दाखला नसीब फरमाए। तो ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु की कब्र मुबारक है। ये जो जाली के अंदर ये दायरा है, ये बिल्कुल सीध में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु की कब्र मुबारक यहां पे बनी है जी। ये मुसलमानों के बिलिजमा खलीफा बिला फसल हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु दुनिया से तशरीफ ले गए, और इस तरह खिलाफत उला अपने इख्तिताम को पहुंची, और अब दूसरी खिलाफत हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु के पास आएगी। लेकिन उससे पहले अब खिलाफत की मुंतकिली का तरीका और मुख्तलिफ अहम बातें इंशाअल्लाह वो हमारी आइंदा मजलिस, जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के बारे में आखिरी मजलिस होगी, और उसके बाद इंशाअल्लाह हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु की जिंदगी का आगाज होगा। अल्लाह करीम मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأمته أجمعين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك السلام عليكم ورحمة الله